तो गाइस आप देख सकते हैं स्विस रोड की प्याची तेरी कसम नहीं दीवाना तो हेलो दोस्तों, आप बढ़िया होंगे उम्मीद करता हूँ। हम मेरे वीडियो में बने रहेंगे। सुबह 6 बजे से उठ के मैं 6 बजे तक ड्यूटी करता हूँ। पंद्रह कल प्याज भाई 15 किलो। आप बताओ कितने दिन छीनने कमेंट में बताना। आप लोग बता दें कितना टाइम में छीनना। आपको हंडी चिकन हंडी मटन खाना है 56-55 की मार्केटाना होंडा मार्केट। आपका बेस्ट चिकन मिलेगा हंडी चिकन हंडी मटन। सेक्टर 52 में रहते हैं, इंद्र कॉलोनी। हुआ बुरा हाल अभी 2-3 किलो प्याज और रह गया है, इतना चल पाएगा इतना।
तो मैं बंद कर रहा हूँ।